मुझे कुकी फेस रे लगाऊँ मामा अर्थ मिल्क सॉफ्ट फेस क्रीम ओनली फॉर बेबीज। एटा डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड आउ मेड सेफ प्रोडक्ट। एटा 0 रु आपण 10 इयर्स पर्यंत पिलांक फेस रे अप्लाई करि परिबे। से अंकल देखि नथले कि केवल विंटर रे ही मु कुकी फेस रे अप्लाई करे, अदरवाइज अलग सीजन रे मु फेस रे तार किछ अप्लाई करेनी। मते तो कब बावड़ी मते तो कब पूछ बावड़ी पूछ बाबूड़ी की पूछ। अच्छा भैंस की पूछ चिंगम से बचना आसान है। कोई लो बाबूड़ी की पूछ भैंस की पूछ चिंगम से बचना आसान है। कौन खाए तू? मजा गाइस एटा आपण मानक भाई सेटा मु खाई दउची, सेटा कुकी खाई दो। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू द एसएसके फैमिली। आपण माने सब केमिति अछंते? आशा करछि समस्ते भलर थिबे। आउ एबे हमर गुपचुप खाइला सरी गेला। जे गुपचुप धरि के आसले से तो खाइ पेलेनी। आमे मा पु दि जन जाको गुपचुप खाइ देलु आ बहुत ही टेस्टी थिला। त केमति लागला गुपचुप? कोन टेस्टी ना कोन लगे? ये क्या है? आओ अरे तू आज तो अमिता कोई ये अमिता जाची तो कहछे ये अमिता तू अमिता आज तो करके हम तो लंबा ही के पड़ोछु ये अमिता तू तो लंबा करी नेबे ना आओ फिर देखा ठीक है ना। बाकी अच्छी अमिता बोलू अरे वो चुट्टी को होल चले गला ठीक कर दे। आ प्लीज वीडियो को एंड पर्यंत देखंतु, लाइक शेयर सब्सक्राइब करंतु। बहुत लोग एमती अछंती जे वीडियो तो देखि दउछंती हेले सब्सक्राइब करनांती। तळे गोटे रेड कलर रो सब्सक्राइब बटन थिबो ताको क्लिक कर दियंतु आ ता पाखरे गोटे बेल घंटी थिबो, बेल रो इमेज थिबो ताको भी क्लिक कर दियंतु, जा फल रे कि मोर नेक्स्ट वीडियो रो नोटिफिकेशन आपनको मिली जिवो। मु एबे एठी लंच प्रिपेयर करिया पे आसिली। आज मु बनाऊची फिश फ्राए। तो से मु 3 चम्मच सोरिष नौची कहीं मु मस्टर्ड पेस्ट रे ही फिश फ्राए करी। तो ये 3 चम्मच सोरिष नेली, गोटे सुखिला लंका आउ 4-5टा रसुण आउ छोट खंडे अदा ताको भल भाव फाइन पेस्ट करदेवी। ये आमर मस्टर्ड पेस्ट फाइन पेस्ट हो जाइए। तापरे मु एठी नेइची गोटे कुंडल फिश। जरूरी नुहे कि आपण केवल कुंडल फिश रे ही करेंगे। आपण पाम्पलेट कि रूपचांदी कि सोना चांदी गोटे आसूची ये भलिया मोटा टाइप रो फिश, आपण से फिश रे भी करि परिबे। आ एथरे मु ऐड करूची लूण आउ हाफ लेमन जूस। फिश रे टैंगी फ्लेवर ऐड कर देले तार टेस्ट आहुरी बढ़िया एनहांस हो जाए। एबे मु एठी फिश को भल भाव रे गोळेई दउची। तापरे मु एथरे लगेबी मस्टर्ड पेस्ट लगे सारा पर बेसी समय ताकू रखिबेनी, 10 मिनट खंडे रखिकी तापरे ताकू फ्राए करदेबे। कौन पे ना अधिक समय रखिले फिश देहरु पानी बाहर आउ सबुतक आमर जो सोरिष बेसर लगी से सब बाहरी जीवो। आ भल भाव में पूरा पूरी चिरा दाग गुड़ाक भी गोलैकी लगे देबे।
ମୁଁ ଏବେ ସେମିତି ତାର ଯେଉଁ ଚିରା ଦାଗ ଗୁଡ଼ାକରେ ଭିତରେ ପୂରେଇ ଦେଉଛି। तापरे एठी आमर तेल गरम हो गलानी। मेक श्योर कि आपन जितले तेल गरम हो सेतेबेले ही फिश को पकेबे। आ ठंडा तेल रे पकेइले तले लागी जिवो। आउ जदि आपन लागुची फिश तले लागिबार डर अछि तो ताहले फिश को पको पको काहे संगे संगे कड़ाई को टिके हल्ले देबे। आउ तले फिश लागिवनी। आउ फिश को पकई सारा पर गैस रो फ्लेम को स्लो कर देबे। नहले नहीं जो आमर बेसर लगी मस्टर्ड बेसर लगी से गुड़ाक सब पोड़ी जीवो। सांगे सांगे पकौ पकौका फिश को पलटिबेनी। नहले नहीं फिश भांगी जीवो। धीरे धीरे गोटे पटर साइड हो गला पर आ गोटे पटर साइड को पलटेबे। मोर ये गोटे फिश हो सारा पर मुझे मोर नेक्स्ट फिश को पकाउची। आ गोटे गोटे करके ही कड़ाई रे पकईकी भाजिबे। आउ एबे ये हमर मस्टर्ड फिश फ्राए रेडी हो गला। तो आम ताकू जाऊँ गरम गरम पखाला भात सांगे खाइबू। आपन जदि ट्राए करना तो आपन भी ट्राए करके खाते। केवल पखाला सहित नुहे भात डाल सांगे भी खाई परिबे। एबे ये हमर खाइबा रेडी हो गला। आउ आम जाऊँ सब ए खाइबू। तापर जाइए आपण मान सांगे मु कथा होची। केते सारा पैरोट आसिक बसचंदी। सबुबले आसिक बसंदी। एबे केते दिन हेलाने आसी नथिले आज पुणी आउथरे आछंदी। प्रॉपर विजिबल हो कि नहीं मु जानी पारुनी आपण मानकु। किंतु सेठी बसचंदी दीटा। चारटा बसते एबे दीटा उड़ीकी पड़े आ दीटा ही बसचंदी। कुकी एबे खाई शोई पड़ी नहले सी भी एबे आसिकी देखी था पैरेट को। एबे तो 6-7 दिन है आसी भी नथिले। उड़ी पळेले। तो गाइस एबे टाइम हेची संध्या 5:30 किंतु बाहर लगुच जमी राति 8-9 होगा भाया। शीत दिन जो तो 5टारू ही पूरा पूरी अंधार हो जाऊँगी। आ कुकी एबे तार बसिकी टीवी देखुची। मो वीडियो को एंड करुँची कहीं मत कुकी को पढ़ेबार अच्छी। तो थैंक यू फॉर वाचिंग माय चैनल। बाय।